बेलारस ट्रैक्टर पसीना टायर कामयाब है। 10 में जेन्युइन बेल्शिना रेडियल टायर ही कामयाब है, जिसकी वजह से इंजन पर लोड कम और डीजल में बचत, रोड ग्रिप चले साले हर साल। शहजाद ट्रेड लिंक का बेल्शिना टायर ही इस्तेमाल करें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मैं बेल्शिना की तरफ से ये बात कर रहा हूँ कि रूसी ट्रैक्टर में अगर कोई टायर लगता है तो बेल्शिना का जेन्युइन टायर लगता है, क्योंकि ये रशियन से आता है। और ट्रैक्टर के लिए अगर कोई टायर है तो ये बेल्शिना का टायर है, रेडियल टायर है। धागे वाला टायर इसमें चलता नहीं है, धागे वाला टायर नुकसान देता है। अगर ट्रैक्टर में आप धागे वाला टायर लगाएंगे तो वो ठोस होता है, लचक नहीं लेता। उसके लगने से एकदम ये ट्रैक्टर ये झटका लेता है और नुकसान कर देगा। और इसमें जो नुकसान आएगा वो हांडा ब्लॉक तोड़ देगा और भी काफ़ी नुकसान करेगा। इसलिए ये रेडियल टायर जो बेल्शिना का टायर है ये बहुत अच्छा है। इसमें इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। रशियन का आ रहा है। रशियन ने अगर इतना महंगा ट्रैक्टर डाला है तो उसमें अगर बेल्शिना का टायर डाला तो इसी लिहाज से डाला कि ये बहुत सही है टायर। इसका वज़न ज़्यादा है, इसकी हाइट ज़्यादा है, इसकी गुड़ियाँ ठीक हैं। बाकी की जो लोकल ये टायर हैं, हम किसी ब्रांड की बात तो नहीं करते, लेकिन ये कहते हैं कि बाकी के ब्रांडों से ये टायर बहुत अच्छा है। इसकी हाइट ऊंची है, इसकी गुड़ियाँ अच्छी हैं, इसका वेट अच्छा है। और बेल्शिना का टायर जो ट्रैक्टर में डालना है रूसी में, तो बेल्शिना का टायर डालें। और कोई टायर जो है वो बेल्शिना के अलावा और कोई टायर इस ट्रैक्टर में मौजूद नहीं है। अगर आप दूसरा कोई ट्रैक्टर में टायर डालते हैं वो अपने ट्रैक्टर के लिए आप नुकसान करते हैं। दुकानदार तो यही कहता है कि ये टायर बहुत अच्छा है, ये टायर बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आप जेन्युइनली बात देखते हैं तो रूसी में अगर कोई टायर डालना है तो बेल्शिना का डालें। बेल्शिना की क्वालिटी बहुत अच्छी है। ये इम्पोर्टेड टायर है, लोकल टायर है नहीं। बाकी जो लोकल ब्रांड है उसमें आप देख लें कि पैंथर है या दूसरे तीसरे हैं टायर। हम किसी ब्रांड की तो इसकी बात नहीं करते कि फ़ायदा नहीं है। ये देखें, ये बेल्शिना का टायर है। इसमें ये हमारा एक ये ट्रेडमार्क होता है, ये गेंडे वाला। इस निशान को देख के लें। ये बेल्शिना का टायर है। ये बहुत ज़्यादा इसकी ट्यूब बहुत अच्छी है, टायर बहुत अच्छा है। बाकी हमारे इस टायर में कोई डिफ़िकल्टी परेशानी नहीं है। इसका कड़ा भी जो अब आ रहा है वो पहले से बहुत अच्छा, बहुत बेहतर आ रहा है। अब कड़े की कोई शिकायत नहीं है, टायर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। 15/38 आ रहा है। 920 टायर हमारा आ रहा है फ्रंट वाला, वो भी हमारा रेडियल टायर है, बड़ा अच्छा टायर है। ये बाकी के टायर जो है वो इतना ज़्यादा इसमें ट्रैक्टर में चलते नहीं हैं। 920 टायर अगले वाला, फ्रंट वाला बहुत अच्छा है। 7/20 में आ रहा है, वो भी बहुत अच्छा टायर है। रेट भी इनके ठीक है, मुनासिब है। और ये 16/38 जो बड़ा टायर है वो भी बहुत अच्छा है। और बहुत ये फॉरएवर टायर है, लॉन्ग रन टायर है। ये एक दफ़ा डालोगे टायर तो काफ़ी अरसे तक ये चलते हैं। इसकी यही क्वालिटी है कि बेल्शिना का जेन्युइन टायर है। तो आप जब भी रूसी के लिए कोई टायर की डिमांड करते हैं तो ये बेल्शिना की डिमांड करें। और कोई टायर लेना है तो वो आप ले लें, देख लें, लेकिन बेल्शिना के टायर बहुत अच्छा है। ट्रैक्टर से बेल्शिना वाल रेडियल टायर कामयाब था।